काली खांसी या कुकुर खांसी के प्रमुख लक्षण क्या क्या है देखते हैं। यह रोग बच्चों में सामान्यतः होने वाला एक रोग है और अत्यंत कष्टदायी रोग है। यह रोग जीवाणुओं के माध्यम से बच्चों में या वयस्कों में संचारित होते हैं। यह रोग बच्चों में अधिकतर होते हैं और बच्चों में तेजी से फैलते हैं। यदि कोई बच्चा इससे ग्रसित होता है तो वह अधिक देर तक खांसने लगता है और खांसने के साथ साथ वे मलमूत्र का भी त्याग कर देते हैं। खांसने के अंत में थोड़ा सा बलगम भी निकलता है तथा खांसना समाप्त हो जाता है। यह बच्चों में प्रमुख लक्षण है। इस रोग की प्रारंभिक अवस्थाओं में छींक भी आने लगती है और गर्दन में दर्द भी होने लगती है। शरीर का टेम्परेचर भी बढ़ जाता है। इसके अलावा नाड़ियाँ भी तेज चलने लगती है तथा सांस लेने में भी परेशानी होती है। यह रोग वायु द्वारा बच्चों में फैलता है तथा बच्चों में एक दूसरे के संपर्क के माध्यम से यह रोग फैलने लगता है। इसके बारे में आप और अधिक जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहां से आप और अधिक जानकारी ले सकते हैं। इसके अलावा ये रोग लक्षण प्रकट करते हैं जैसे नाक का बहना एवं मुंह से बलगम का निकलना भी इस रोग के प्रमुख लक्षण हैं।